कापरे नगर पालिका की पहली बारिश में खुली सफाई व्यवस्था की पोल। कापरे नगर पालिका में रतन विहार वार्ड नंबर 25 में पहली बारिश से रास्ते में कीचड़ फैला होने से पैदल चलना भी मुश्किल हो गया है। हल्की फुल्की बारिश में यह हालत है कि यहाँ पर लोग पैदल भी नहीं निकल पा रहे और दोपहिया वाहनों की बात करें तो वो तो बिल्कुल निकाल ही नहीं पा रहे। हितेश कुमार, मुकेश खारवाल, अजीत मीणा, सुरेंद्र चौधरी, लालचंद राठौर आदि ने बताया कि कापरे नगर पालिका को सड़क पर ग्रेवल डलवाने के लिए कई बार अवगत करवाया जा रहा है, लेकिन ध्यान नहीं दिया जा रहा। आवाज न्यूज से नितेश बैरागी की रिपोर्ट।